أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى صدق الله العظيم सनाम तारीफ़ व तमहीद किब्रियाई बड़ाई अल्लाह जल्ला शानुहु जल्ला मजदुहुल करीम की ज़ात के लिए ख़ास है। दुरूद व सलाम इमाम कायनात इमामुल अंबिया सरताजुर रसूल महबूब कुल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम की दात अक़दस पर। हज़रात मोहतरम, आज यकम जनवरी 2021 का पहला दिन है। ज़िंदगी में हर आने वाला दिन, हर आने वाला लम्हा ये हमें याद दिलाता है कि तेरी ज़िंदगी में ए बंदे एक लम्हा और कम हो गया है। इंसान की ये ख्वाहिश है कि वो लंबी से लंबी ज़िंदगी जिंदा रहे और उसकी ज़िंदगी आसाइशों, सहूलतों और आसूदगी से भरी हुई हो। इस सहूलत के लिए, इस आसूदा ज़िंदगी के लिए वो ख्वाहिश रखता है, कोशिश करता है, मेहनत करता है और अपनी ज़िंदगी को आसूदा बनाने के लिए वो बसा औकात जहाँ पे वो 8 घंटे काम करता है, सर्विस करता है, वो 2-4 घंटे ज़्यादा भी करने की कोशिश करता है। उसका मतमा नज़र ये होता है कि मेरी ज़िंदगी आसूदा हाल हो जाए, खुशहाल हो जाए, परेशानियों से मुबर्रा हो जाए, दुखों से दूर हो जाए और मैं एक आसूदा हाल ज़िंदगी गुजार लूँ। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं अम्मा मन अअता वत्तका, जो देता है अल्लाह से डरता है, नेकी के साथ उसकी तस्दीक करता है, फसनुयस्सिरुहु लिलयुस्रा, हम उसके लिए आसानियां ही आसानियां पैदा कर देते हैं। लेकिन इसके बरक्स जो शख्स बुखल करता है, अल्लाह के दिए गए माल से ख़र्च नहीं करता, उसकी रहमत और उसकी जो नेमतें हैं उसकी कदर अफजाई नहीं करता, बेपरवाही करता, नेकी को झुटलाता है, फसनु यस्सिरुहु लिलउस्रा, रब्बे कायनात फरमाते हैं कि हम उसके लिए मुश्किलात वाली ज़िंदगी को आसान कर देते हैं, यानी मुश्किल की तरफ जाना उसके लिए आसान होता है। हम अपनी मुश्किलात से निकलकर आसानियों की तरफ आना चाहते हैं और आसानी वाली ज़िंदगी, सहूलत वाली ज़िंदगी, आसूदा हाल ज़िंदगी, खुशहाल ज़िंदगी हम गुजारना चाहते हैं। उसके लिए मेरे भाइयों, कुरान करीम का एक उसूल है, वो ज़हन में रखिए, वलैसा लिल्इंसानि इल्ला मा सआ वअन्न सअयहु सौफ युरा ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى।
انسان کو یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے، الیس للانسان الا ما سعى، اس کے لیے اللہ نے وہی کچھ رکھا ہے جو اس نے کوشش کی ہے، محنت کی، اس محنت کا پھل اسے مل جائے گا۔ وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى، اس کی کوشش دکھائی بھی جائے گی، وقت آئے گا جب اللہ کے حضور قیامت کے روز پیش ہوں گے، ثُمَّ يُجْزَاهُ الْجَزَاءَ الْأَوْفَى، پھر اللہ تعالیٰ ان کوششوں کا بدلہ وہاں پہ عطا فرمائیں گے۔ اور انسان کو ذہن میں رکھنا چاہیے کہ ان الى ربک المنتہا، کہ میں نے بھی، آپ نے بھی، ہم سب نے اس خالق کے پاس ہی پہنچنا ہے، اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے، ہم سب کی انتہا وہیں پہ ہونی ہے، اور وہیں سے پھر آگے جنت اور جہنم کی صورت میں منزل الاٹ ہونی ہے۔ اللہ کریم ہماری مقدر میں جنت کو لکھ دے۔ بھائیو، سال ہم نے گزار لیا، آنے والے سال کی ہم مبارک دیتے ہیں، ہیپی نیو ایئر، ٹھیک ہے، ہم اسی عنوان سے ہی گفتگو آج کر لیتے ہیں۔ ہیپی نیو ایئر کس کے لیے ہوتا ہے؟ اور میرے بھائیو، ہر گزرا گیا لمحہ، گزارا ہوا لمحہ، وہ آنے والے لمحے کے لیے، آنے والے وقت کے لیے انسان کو وہ سبق دیتا ہے، نصیحت دیتا ہے، اور سکھاتا ہے اسے کہ بھائی آنے والے وقت کی پلاننگ کر لو، منصوبہ بندی کر لو، وہ جو پیچھے آپ سے غلطیاں ہوئی تھیں، آپ کی نااہلی کی وجہ سے، لاپرواہی کی وجہ سے، کوتاہی کی وجہ سے، وہ آئندہ اب نہیں ہونی چاہیے۔ ایک کاروباری شخص ہے، وہ ایک دن میں جو صبح سے لے کر شام تک کماتا ہے، شام کو وہ کچا اور پکا کھاتا ملا کے دیکھتا ہے، بھلا برابر ہوا ہے کہ نہیں ہوا، یا میں کہیں خسارے میں تو نہیں چلا گیا۔ آپ بینکنگ کا نظام دیکھیں کہ صبح سے 9 بجے سے لے کر 5 بجے تک انہوں نے کسٹمر سروس دینی ہے، اور اس کے بعد انہوں نے اپنا بیلنس جو ہے وہ زیرو کر کے اٹھنا ہے، بصورت دیگر اگر وہ زیرو نہیں ہوتا تو اس کا مطلب ہے کسی جگہ پہ بڑی غلطی رہ گئی ہے، جس کے لیے انہیں ساری رات بھی بیٹھنا پڑے، وہ بیٹھتے ہیں کہیں آنے والے کل میں یہ دوبارہ غلطی نہ ہو۔ یہ میرے بھائیو انسان کی زندگی ہے۔ ہم اپنے 2020 کو دیکھیے، پچھلے سال کو، 2020 کو دیکھیے، اس سال میں ہم سے کون سی ایسی غلطیاں ہوئیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سے حج کی توفیق کو ہی چھین لیا، ہم سے زیارت بیت اللہ کا حق چھن گیا، ہم سے زیارت مسجد نبوی، اس کا استحقاق اب ہمارے پاس وہ اس طرح نہیں ہے جس طرح کے عام حالات میں اس سے پہلے ہوتا تھا، کیونکہ بیماری جو بھی آتی ہے، آفت جو بھی آتی ہے، اور مسائل روئے زمین پہ جو بھی بنتے ہیں، رب العالمین فرماتے ہیں بما کسبت ایدی الناس، وہ جو لوگوں نے کیا ہوتا ہے وہ اسی کا نتیجہ ہی سامنے آتا ہے۔ اور اس سال میں ہم نے کتنے بڑے علماء، اہل علم، کتنوں کو ہم نے کھو دیا، کتنے بڑے ہم نے اپنے رشتہ داروں میں سے، فیملیز میں سے، ایسے ایسے اپنے بڑے لوگ وہ ہم سے چھن گئے، دنیا سے چلے گئے، اور ہم سے کون کون سے ایسے گناہ سرزد ہوئے، کتنے ہم نے جھوٹ بولے، کتنے لوگوں کی غیبتیں کی، کتنی چگلیاں کی، کتنے لوگوں پہ بہتان لگائے، کتنوں کے ناجائز حق مارے، کتنوں کے وراثت کے حق کھائے، اور کن کے ساتھ فراڈ کیا، کن کے ساتھ دھوکہ کیا، کن کے ساتھ جھوٹی قسم کھا کے مال بیچا، کسی کو دغا دینے کی کوشش کی، کسی کے ساتھ فریب کیا۔ میرے محترم بھائیو، اگر ہم ان چیزوں کو کیلکولیٹ کرنے میں کامیاب ہو گئے، ہم نے ان کو جمع کر لیا کہ واقعتاً ہم نے اس سال
100 झूठ बोला था, अब आइंदा इस साल नहीं बोलूँगा। मैंने इस साल इतने लोगों से झूठी कसम खा के उनका माल बटोरने की कोशिश की है, अब मेरी ज़िंदगी का एक साल कम हो गया है, मैं मौत के उतना और करीब हो गया हूँ, अब मैं अल्लाह से वादा करता हूँ कि आइंदा ये काम नहीं करूँगा। मैंने इतने लोगों पर बोहतान तराजी की, इतने लोगों पे किरदार पे हमला किया, इतने लोगों का मैंने माली हक खाया, इतने लोगों का मैंने विरासती हक खाया, अब मेरी मौत का वक्त और करीब हुआ चाहता है, अब नया साल आ गया है, अब हकीकी मानों में मेरे भाइयों ये साल खुशियाँ उस शख्स के लिए लेके आया है जिसने हकीकी मानों में अपने इस पुरानी रविश से तौबा करके और नए रास्ते पे चल गया है, और जिस नए रास्ते पे चला वो तौबा का रास्ता है, जिस नए रास्ते पे चला वो रुजू इल्लाह का रास्ता है, जिस नए रास्ते पे चला वो नजात का रास्ता है, जिस नए रास्ते पे चला वो अल्लाह का बताया गया रास्ता है। इंसान से गलतियाँ हुई, उससे कोताहियाँ हुई, उसने गुनाह किए, उसने बदकारियाँ की, उसने स्याहकारियाँ की, ये साल हकीकी मानों में मुबारकबाद उस शख्स के लिए है जिसने अपने उन गुनाहों को छोड़कर अल्लाह से तौबा करके उस मालिक से वादा कर लिया है कि ऐ रब्बुल आलमीन, मैं अपने इन साबिका तमाम गलतियों से, तमाम कोताहियों से अल्लाह मैं माफ़ी मांगता हूँ, अल्लाह अब दोबारा इस साल ये गुनाह मुझसे सरजद नहीं होंगे, अल्लाह तुम मेरी पिछली कोताहियों को, गलतियों को तो माफ़ फरमा दे। तो अगर तो कर लिया तो मेरे भाइयों फिर तो हैप्पी न्यू ईयर कहने के हम मुस्तहक हैं कि वाकईतन ही आपके लिए बड़ा मुबारकबाद का साल है। लेकिन मेरे भाइयों अगर ये काम ना हो सका तो फिर समझ लीजिए कि हमें ये कहने का हक ही नहीं है। अल्लाह से अहदो पैमा तो करना चाहिए ना, ये नया साल जहाँ पे हम पिछले गुनाह से तौबा करें, दूसरी बात अल्लाह ताला से अहदो पैमा करें। अहदो पैमा कैसा होता है? الذين مكنناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें ज़मीन में जगह दी, रहने की कुव्वत दी, ताकत दी, और बसा लोगों को किसी को घर पर इख्तियार दिया, किसी को उसके छोटे इदारे पे इख्तियार दिया, किसी को अल्लाह ताला ने कोई इदारे का हुक्मरान बना दिया, किसी को किसी डिपार्टमेंट का रईस बना दिया, किसी को अल्लाह ने तहसील की हुकूमत दे दी, किसी को ज़िले की दे दी, किसी को डिवीजन की दे दी, किसी को सूबे की दे दी, किसी को मुल्क की दे दी। वो मालिक कहता है हम अगर तुम्हें इख्तियार और ताकत दें, वादा करो अकामुस्सला नमाज कायम करोगे, वह अतवुज़्ज़का ज़कात अदा करोगे, वह अमरू बिलमारूफ़ नेकी का हुक्म दोगे, व नहौ अनिल मुनकर बुराई से रोकोगे, ये काम करोगे, अल्लाह से वादा करते हो कि वाकईतन हम ये काम करेंगे, ये नया साल मेरे लिए इतनी खुशियों वाला तब ही होगा, मुबारक बड़ा साल तब होगा जब हम इन चारों चीज़ों का अल्लाह से वादा करेंगे कि अल्लाह ये पिछले साल मुझसे कोताहियाँ हुई हैं, अब मैं मालिक तुझसे वादा करता हूँ, तूने मुझे ज़िंदगी अता फरमाई, तूने मुझे साहिब तमाम अज्जा बनाया, और तूने मुझे अहसन तकवीम बनाया, तमाम आज़ाए जस्मानी मेरी मर्ज़ी के मुताबिक हरकत करते हैं, अल्लाह तूने मुझे इस जिस्म पर हुक्मरानी नसीब फरमाई, ए मालिक मैं तुझसे वादा करता हूँ नमाज भी पढ़ूँगा, ज़कात अदा करूँगा, अल्लाह मेरी इस उम्मत का जो शियार है, जो जनाब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की वजह से मुझे और आपको बेहतरीन उम्मत कहा गया कि तुमने नेकी का हुक्म देना है, बुराई से रोकना है, अल्लाह तूने हमें शियार अता फरमाया, ए मालिक तुझसे वादा करता हूँ इंशाल्लाह इसको पूरा करूँगा। ये अल्लाह से वादा करने का दिन है मेरे मोहतरम भाइयों, ये अगर हमने वादा कर लिया और इस वादे पर
मेरे भाइयों हम कायम रहे तो याद रखिए ये साल हमारे लिए मुबारक भरा साल है। और ये साल ये कौन सी बुनियाद हमें फराहम करता है, जब हम ये अल्लाह से वादा करेंगे तो यकीनी बात है अल्लाह ताला हमें कौन सा मर्तबा अता फरमाएंगे। وَمَن خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى। भाई आपने अल्लाह से वादा कर लिया, अल्लाह नमाज पढ़ूंगा, ज़कात दूंगा, अल्लाह तेरे दीन पे चलूंगा, मेरा मालिक कहता है ए मेरे बंदे तेरा मुकाम अब ये है, मन खौफ मकाम रब्बी ही, तू अपने रब के मुकाम से, उसके मर्तबे से, उसकी अजमत से तू डर गया, तेरे अंदर लिल्लाहियत आ गई, तेरे अंदर खशियत आ गई, तेरे दिल में अल्लाह का खौफ आ गया। जब तेरे दिल में अल्लाह का खौफ आ गया وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى, तूने अपने नफ्स को, आने वाली ख्वाहिशात को तूने परे करके अल्लाह की मर्जी को अपने दिल में जगा दी, और जब अल्लाह की मर्जी को तूने जगा दी, अपनी ख्वाहिशात को अपने पांव तले रौंद दिया, मैं रब तुझसे वादा करता हूँ इन्नल जन्नत हियल मअवा, मैं अल्लाह तुझे जन्नत तुझे मंजिल के तौर पर अता फरमाऊँ। मेरे मोहतरम भाइयों, ये है वो चीज़ जो अल्लाह से वादा करने के बाद मिलती है। और याद रखिए हम ये मेहनत करेंगे, हम ये जिद्दोजहद करेंगे, तो इस जिद्दोजहद का फ़ायदा करूँगा मैं और फ़ायदा किसी और को होगा नहीं, ये रब्बे कायनात का कुलिया नहीं है। रब्बे कायनात फरमाते हैं ओमन जाहद फइन्नमा युजाहिदु लिनफ्सी, जो शख्स कोशिश करता है, मेहनत करता है, वो मत समझे कि नमाजें वो पढ़ेगा ले कोई और जाएगा। भाई वो तो जुर्म किए होंगे तो इस तरह जाएंगी ना। जब आपने अपने आप को पहली बात जो आपसे मैंने की कि अल्लाह से वादा कर लिया, ईमान ले आए, अल्लाह से वादा कर लिया, पिछले गुनाहों से तौबा कर ली, अल्लाह से वादा हो गया, अल्लाह ने खुशखबरी दे दी, फिर मालिक फिर हमें ये कहता है कि भाई मेहनत है बंदे तू करे, तेरा अजर किसी और के पास नहीं जाएगा, इन्नमा युजाहिदु लिनफ्सी ही, वो तेरे पास ही रहेगा, उसका अजर तुझे ही इंशाल्लाह अल्लाह ताला अता फरमाएंगे। इसलिए मेरे भाइयों जितनी मेहनत हो सकती है, जितनी मेहनत हो सकती है ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करके मेरे भाइयों हमें मेहनत करनी चाहिए। आप देखिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसान को दिल और दिमाग ये दो चीज़ें दी, सोच का महवर है और फैसला अल्टीमेटली आपके इस दिमाग ने करना है। दिल में भी सोच आती है, इंसान सोचता है, फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो निज़ाम बनाया है जिसको आप सर कहते हैं, जिसके अंदर दिमाग है, उसने फैसला करना है, वो फैसला करके आप किसी मंजिल पे पहुंचते हैं। लेकिन दिल में हम जो ख्वाहिशात आती हैं उस दिल की बिना पर हम दुनिया में एक दूसरे को मोहब्बत का दावे का यकीन दिलाते हैं। कोई शख्स अपनी बीवी को कहता है कि तू मुझे बहुत प्यारी लगती है, दुनिया में तुझसे प्यारा कोई नहीं है। कोई शख्स अपनी माँ को कहता है कि ए माँ दुनिया में तुझसे प्यारा कोई नहीं है। ये तो उसके जायज़ रिश्ते हैं, उससे मोहब्बत होनी चाहिए। और बसा औकात इंसान ऐसा भी करता है कि गैर महरम रिश्ते के साथ देखकर उसको कहता है कि तू मेरे दिल में जगह पाली है, तू मेरे दिल में रहता है या रहती है, ऐसे भी हैं। तो ये जो इंसान के अंदर ख्वाहिशात आती हैं मोहतरम हजरात, इसकी तीन किस्में हैं। कुरान करीम में ही इसको बताया गया है, ये मैंने कोई अपनी तरफ से नहीं इसको बयान किया है, ये कुरान करीम में बताया गया। इसमें सबसे पहले है इंसान का जो नफ्स है ना, हम कहते हैं कि नफ्स ख़राब हो गए, नफ्स कहते हैं इंसान के अंदर उठने वाली ख्वाहिशात को, वो अच्छी भी हो सकती हैं, वो बुरी भी हो सकती हैं, वो गलत किस्म की भी हो सकती हैं, वो अच्छी से अच्छी भी हो सकती हैं। आप सुनिए, पहली ख्वाहिश है नफ्स से अम्मारा,
وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي إِنَّ النَّفْسَ لَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ إِلَّا مَا رَحِمَ رَبِّي إِنَّ رَبِّي غَفُورٌ رَّحِيمٌ. حضرت یوسف علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں، میں أُبَرِّئُ نَفْسِي، میں اپنے نفس کی برات نہیں کرتا، ان نفس لامارہ تم بسو، کیونکہ انسان کے اندر ایک ایسا حصہ بھی ہے خواہشات کا جو اس کو برائی پر ابھارتا ہے، وہ برائی انسان کو بے نماز بھی بناتی ہے، وہ برائی انسان کو میرے بھائیوں زکوٰۃ چور بھی بنا دیتی ہے، اور وہ برائی انسان کو جھوٹ بھی بلواتی ہے، وہ گالیاں بھی دلاتی ہیں، یہ اس کے پھر درجات ہیں. لیکن حضرت یوسف فرماتے ہیں الا ما رحم ربی، سوائے اس کے جس پر رب رحم کرے، اللہ تعالیٰ پھر اس کے دل میں ایسی خواہشات کو آنے ہی نہیں دیتے. اللہ تعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ الصلاۃ والسلام کو برائی سے بچایا تھا کہ نہیں بچایا تھا؟ کیوں جی، بچایا تھا نا. تو حضرت یوسف علیہ الصلاۃ والسلام کو اس کا مطلب ہے نفس امارہ ان پہ حاوی نہیں ہو سکا. اللہ کے نبی تھے، مستقبل میں اللہ نے نبی بنانا تھا. اللہ تعالیٰ نے انبیاء کو معصوم عن الخطا رکھنا ہوتا ہے، یہ انبیاء کا اعزاز ہوتا ہے، اس لیے معاشرے کا کوئی جرم ان کے پہلو پہ نہیں لگتا، ان کا دامن داغدار نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ الصلاۃ والسلام کو بچایا، یہ ہے جو رب نے رحمت کی آغوش میں لیا. اور میرے بھائیوں دیکھیے، بسا اوقات انسان جو ہے یہ برائیاں ساری کرتا ہے، اس کے پیچھے یہی خواہش کار فرما ہے. دوسری قسم ہے نفس لغوامہ، لا اقسم بیوم القیامہ ولا اقسم بالنفس اللوامہ، میں قیامت کے روز کی قسم کھاتا ہوں، نفس لوامہ کی قسم کھاتا ہوں. انسان برائی کرنے لگتا ہے، اندر سے احساس اٹھتا ہے یار تو نماز پڑھتا ہے تو یہ جھوٹ بولتا ہے، ملامت ہوتی ہے اندر سے، کہتا ہے مجھے میرے ضمیر نے ملامت کی، یہ اللہ کی طرف سے یہ بڑی نعمت ہے کہ جس کا نفس لوامہ جاگتا ہو. کہ انسان گالی دینے لگے اس کو احساس ہو میرا اللہ مجھے دیکھتا ہے، انسان کم تولنے لگے اس کا ضمیر اسے ملامت کرے تو پہلی صف میں کھڑا ہوتا ہے، تجھے شرم نہیں آ رہی ہے تو کیا کرنے لگا ہے. انسان کوئی غلط کام کرنے لگے اس کو احساس ہو میں رات کو تہجد پڑھتا ہوں، رب کے سامنے کون سا منہ لے کے کھڑا ہوں گا، بندے تجھے شرم نہیں آتی. تو دنیا کی تمام برائیاں اسی طرح ہی انسان سے آہستہ آہستہ پھر جھڑ جاتی ہیں. اور سب سے اعلیٰ ترین میرے بھائیوں، جب انسان نفس لوامہ سے پروسیس سے گزر جاتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کو نفس مطمئنہ عطا فرماتے ہیں، اور یہ وہ کیفیت ہے کہ دنیا میں ایمان ملتا ہے، تقویٰ کی دولت ملتی ہے، عبادات انسان کرتا ہے، نیکی کے کاموں سے مطمئن ہو جاتا ہے. تو اللہ فرماتے ہیں یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیۃ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. دنیا میں انسان کو نفس مطمئنہ مل جائے بھائیوں، اس سے بڑی کوئی نعمت نہیں ہے. دنیا میں بندہ ایمان کی دولت کما لے اور ان نفس کی اس کیفیت پہ آ جائے، جب کل کو مرے گا تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہی اعلان ہوگا کہ اے نفس مطمئنہ
तूने दुनिया में बड़ी मुलामतें झीली थीं, तूने बड़े दुनिया में मुआमलात ऐसे देखे हैं कि तू आजमाइशों से गुजरा है, अब बंदे तेरी जगह फदखुली फी इबादी, मेरे नेक बंदों में तेरी जगह है, वदखुली जन्नती, बंदे मेरी जन्नत में दाखिल हो जाओ। मेरे भाइयों अगर ये नसीब हो जाए तो मेरे भाई बेहतरीन है कि हमने साल जो सेलिब्रेट करना है हमें इसका हक पहुंचता है, अगर ये कैफियत आ जाती है। हजरत अली वकार, आप देखिए दुनिया में इंसान इंसान के लिए कैसे कलिमात बोलता है। आप ये छोटी छोटी नसीहतों के पहलू हैं आज आपने नोट करके जाने। बंदा कहता है यार वो फलां बंदा बड़ा अकलमंद है। जी क्या अकलमंद है जी? कहते हैं यार आज से 20 साल पहले इसकी छोटी सी दुकान थी, अब इसने 10 दुकानें बना ली, बड़ा कामयाब ताजिर है। फलां बंदा है बड़ा अकलमंद आदमी है। कैसे अकलमंद आदमी है? यार ये इसके पास डिग्री कोई नहीं थी लेकिन इसकी औलाद बड़ी पड़ गई है, इसने अपनी औलाद को बड़ी अच्छी जगह पे सेट करवा ली है, बड़ा अकलमंद आदमी है। ये दुनिया में अकल के पैमाने हैं। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम, आप अलैहि सलातु वस्सलाम की खिदमत में आकर एक अंसारी सहाबी आता है, आके कहता है या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अय्युल मुमिनीन अकियस, कौन सा मुसलमान ज्यादा अकलमंद है? सुनन इब्ने माजा की 4259 नंबर रिवायत है। अब्दुल्लाह इब्न उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु हदीस बयान करते हैं कौन से मोमिन अकलमंद हैं। आपने फरमाया अक्सरुहुम लिल मौत ज़िक्रा, वो लोग अकलमंद हैं जो कसरत के साथ अपनी मौत को याद करते हैं। वो अहसनुहुम लिमा बादहु इस्तेदादन, और मौत के बाद जो कुछ होने वाला है उसकी तैयारी करते हैं, अच्छी तरह तैयारी करते हैं। उलाइकल अकियास, उलाइकल अकियास, यही लोग अकलमंद हैं, यही जी शऊर आदमी। वो दुनिया का कोई अकलमंद नहीं है जो यहाँ से सफ़र तो शुरू किया और उसने ज़्यादे राह का एहतमाम ही नहीं किया, उसे पता ही नहीं है कि मेरा सफ़र 500-600 किलोमीटर है, उसने 10 किलोमीटर का एहतमाम किया, जाते गाड़ी ख़राब हो गई, तेल ख़त्म हो गया, हम उसको अकलमंद नहीं कहते। अकलमंद वो होता है जो अपनी मंजिल तक पहुंचने के बाद उसने क्या करना है वो उसका एहतमाम करके जाए, हम कहते हैं ये बंदा अकलमंद है। हजरात ये दुनिया ये एक मुसाफिर खाना है। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर को मैंने कई मरतबा ही आपके सामने हदीस बयान की है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्दुल्लाह बिन उमर को क्या कहा? अब्दुल्लाह बिन उमर फरमाते हैं अख़ज़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिमन की बई, अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरा कंधा आके पकड़ा और कहा या अब्दुल्लाह इब्न उमर कुन फिद दुनिया कअन्नका ग़रीब, दुनिया में ऐसे रहो जिस तरह कोई अजनबी रहता है, औआबिरु सबील, या कोई मुसाफिर रहता है। मेरे भाइयों आप देखिए ये पिछला साल 2020 भी ऐसे ही आया था, चला गया, उससे पहला भी आया था वो भी चला गया। भाई हम में से आप लोग कोई 20 साल का है, कोई 25 का है, कोई 30, 40, 45, 50, सारे बैठे हैं माशाल्लाह, सब ने अपने साल देखे, साल आए और चले गए, साल आए और चले गए। और सही बुखारी की हदीस है, आगे आगे मैं आपके सामने अर्ज़ करता हूँ कि आपने फरमाया उस शख्स के पास कोई उज़र ही नहीं है कि जिसको अल्लाह 60 साल उम्र के दे दे और वो फिर भी बहाने बनाता फिरे कि मेरे पास अमल करने का वक़्त ही नहीं मिला। उस शख्स को अपनी ज़िंदगी पे गौर करना चाहिए वो 60 साल करता क्या रहा है, क्या करता रहा है, फिर भी वो बहाने मारे कि मुझे अमल की फ़ुर्सत नहीं मिली, फलां काम की नेकी की फ़ुर्सत नहीं मिली, मैं कर नहीं सका। ऐसे हो नहीं सकता मेरे भाइयों। आप देखिए अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अन्हु, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हैं, मरदुल मौत में रोने लगे। ये है मोमिन की कैफियत। मोमिन रात को 2 बजे उठकर आतिशबाजी नहीं किया करता कि नया साल आ गया है लिहाजा इसकी सेलिब्रेशन करो,
और तमाम व्हाट्सएप पर, तमाम अपने सोशल मीडिया के अकाउंट्स पर मैसेजेस नहीं भेजा करता। मोमिन ये काम करता है जो अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने किया है। कहते हैं, रो रहे, पूछा क्यों रोते हो? मैं अब की आला दुनिया कुम हादिही वलाकिन अब की आला बुअद सफरी व किल्लती ज़ादी। मैं ये नहीं रो रहा कि मेरे पास दुनिया बहुत कम है, दुनिया का साजो सामान बहुत कम है। मैं रो इस बात पे रहा हूँ कि मेरा सफ़र बड़ा तवील है लेकिन ज़्यादे राह बहुत कम है, ज़्यादे राह बहुत कम है। मेरे भाइयों, हम में से कोई शख्स भी उठकर नहीं कह सकता मेरी सारी नमाज़ें कबूल हुई हैं, मैं बड़ा कामयाब आदमी हूँ। कह सकता है कोई? कोई नहीं कह सकता। तो भाइयों, फिर हमें सोचना चाहिए कि हम किस नाम का न्यू ईयर मनाते हैं। ये तो दुनिया का चल चलाओ है, ये दिन आते जाएंगे, जाते जाएंगे। ये हमारी मौत इस दिन के हिसाब से नहीं आनी कि 2021 शुरू हुआ था कि नहीं हुआ था। वो तो रब्बुल आलमीन ने जो हमारा मुद्दत और वक्त और ड्यूरेशन लिख दिया है, हमने उसके मुताबिक ही ज़िंदगी गुजारनी है। उतनी सांसें, उतना रिस्क जब हमारा पूरा हो जाना है, अल्लाह ने अपने पास बुला लेना है। और इंसान को यह भी नहीं सोचना चाहिए कि मैं तो अब फ़लाँ मुल्क में चला गया हूँ, वहाँ तो नहीं ऐसे हो सकता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसनद अहमद की हदीस है कि जहाँ पे इंसान की मौत लिखी होती है, जअलल्लाहु लहु हाजतहु इलैह, अल्लाह ताला उस जगह की कोई ज़रूरत बना देते हैं, वो बंदा वहाँ पे पहुँचता है, उसकी मौत आ जाती है। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलातु वस्सलाम, वज़कुर फिल किताबी इदरीस إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا وَرَفَعْنَاهُ مَكَانًا عَلِيًّا। अल्लाह के प्यारे नबी इदरीस अलैहिस्सलाम थे। सोचा अल्लाह से पूछते हैं कब मौत आएगी, अल्लाह से पूछने जा रहे हैं, चौथे आसमान पे पहुँचे, फरिश्ता वहीं पे आ गया, आपकी मौत यहाँ पे लिखी थी। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन इसीलिए फरमाते हैं, वरफअनाहु मकानन अलिया, हमने उसको बुलंद मुकाम पे उठा लिया, वहाँ पे उसकी मौत आई जाके। तो भाइयों, बात करने का मकसद ये है कि इंसान को अपनी ज़िंदगी का साजो समा बनाना चाहिए, दुनिया के नहीं उसके आखरत का तलबगार उसको बनना चाहिए। और मेरे भाइयों, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं, रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वालिही वसल्लम ने फरमाया, ला यज़ालु क़ल्बुल कबीरी शाबन फितनतैन फी हुब्बुद दुनिया व तूलिल अमल। इंसान देखिए, उसको 40, 50, 60, 70 साल भी उम्र मिल जाए, हमेशा ही उसका दिल जवान रहता है कि उसको दो चीज़ें मिल जाएँ। कैसी दो चीज़ें? हुब्बुद दुनिया, दुनिया की मोहब्बत और हिर्स उसके अंदर बढ़ती जाती है, व तूलुल अमल, और ख्वाहिशात उसकी आए दिन बढ़ती जाती हैं, ख्वाहिशात बढ़ती जाती हैं, इसी तरह ही वो अल्लाह के पास पहुंच जाता है। इंसान का मरने को दिल नहीं करता क्योंकि उसकी तैयारी नहीं है। सैयदना अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु दुनिया की बेसबाती के हवाले से क्या बयान करते हैं, फरमाते हैं, इर्तहालत दुनिया मुदबिरा वर्तहालत आखिरत मुकबिला। दुनिया जाने वाली है, पीठ फेरने वाली है, और आखरत सामने आने वाली है। वली कुल्ली वाहिद मिन्हा बनून, और अब क्या है, तुम दोनों के लिए यानी दुनिया और आखरत के चाहने वाले दोनों जगह पे मौजूद। और आप फरमाते हैं, फ़कूनू मिन अबना इलाखिरा, तुम आखरत के बेटे बनो, आखरत को चाहने वाले बनो। वला तकूनू मिन अबना दुनिया, दुनिया के बेटे मत बनो। फ़इन्नल यौमा अमलुन, आज का दिन अमल का दिन है। वला हिसाब, आज हिसाब नहीं है, जब कल आएगी कल हिसाब होगा। ला अमल फीहा, उस दिन कोई अमल करने की गुंजाइश नहीं होगी। इसीलिए कहा, कूनू अबना अल आखिरा, तुम आखरत के बेटे बनो, आखरत को चाहने वाले बनो, उसकी तैयारी पे लग जाओ। मेरे मोहतरम भाइयों, इसीलिए जब सहाबी रसूल ने जनाब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा था, मतस्साअत या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क़यामत कब आएगी, आपने उसको इसीलिए कहा था,
मेरे सहाबी मैं अदत लहा, तूने उसके लिए तैयारी क्या की है? अगर तेरी तैयारी है तो तू क्यामत का पूछ, अगर तैयारी नहीं है तो क्यों पूछ रहा है? मेरे भाइयों, इसके लिए हमें तैयारी करनी चाहिए मेरे मोहतरम भाइयों। और फिर जब आखरत जहन में हो और एहसास हो कि मेरे रब की अजमत ये है, मेरे रब का मुकाम ये है, तो सहाबी रसूल बयान करते हैं, अब्दुल्लाह इब्न मसऊद रदी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं, फरमाया इन्नल मुमिना यरा ज़ुनूबहु कअन्नहु क़ाइदुन तहतल जबल। एक मोमिन आदमी गुनाह को कैसे महसूस करता है? यरा ज़ुनूबहु कअन्नहु क़ाइदुन तहतल जबल, वो कहता है मैं गुनाह करूँगा, ये पहाड़ है, मैं पहाड़ के नीचे बैठा हूँ, मैं गुनाह करूँगा, गुनाह करना इतना बड़ा अमल है मेरे लिए, इतना बदतरीन अमल है कि ये पहाड़ मेरे ऊपर गिर जाएगा। ये एक मोमिन का एहसास है। और आपने फरमाया वइन्नल फाजिर यरा ज़ुनूबहु, एक फाजिर गुनाहगार आदमी यरा ज़ुनूबहु, वो अपने गुनाह को कैसा समझता है? कदुबाबिन मर्रा अला अनफिही फ़क़ाल हकज़ा, वो क्या करता है? वो इस तरह हाथ मारता है जिस तरह नाक पे मक्खी बैठी है, मक्खी उड़ा दी, वो इसी तरह गुनाह दर गुनाह करता रहता है। मेरे मोहतरम भाइयों, जब तूलुल अमल हो, जब ख्वाहिशात का इंसान पुजारी हो जाए, ख्वाहिशात के पीछे लग जाए, फिर मेरे भाइयों उसको ज़िंदगी अपनी तवील तवील लगती इसी तरह ही रहती है, उसको मरना याद नहीं रहता, मरना भूल जाता है, क्योंकि ख्वाहिशात मेरे भाइयों उसके ऊपर हावी हो जाती हैं। मेरे मोहतरम भाइयों, अब इंसान को अपनी ज़िंदगी, हमें भी, आपको भी, हम सबको इस ज़िंदगी को गनीमत समझना चाहिए। वो गनीमत कैसी ज़िंदगी है, कैसी ज़िंदगी, कैसा और क्या काम करना चाहिए? ज़िंदगी ऐसे बनाए कि जिस ज़िंदगी की बुनियाद पर हमारी फलाह और कामयाबी मुमकिन हो सके। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं क़द अफ़लहल मुमिनून अल्लज़ीन हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन, फलाह पा गए मोमिन लोग, कामयाबी है ही उनके लिए जो मोमिन लोग हैं। अल्लज़ीन हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन, जो अपनी नमाज़ों में खुशू इख्तियार करते हैं, जो नमाज पढ़ेगा ही नहीं उसकी नमाज में खुशू और खुजू कहाँ से आएगा? क़द अफ़लह मन ज़क्काहा, कामयाब हुआ वो शख्स जिसने अपने नफ्स की तज़किया कर लिया, पाक बना लिया, गुनाहों से अपने आप को बचा लिया। और मेरे भाइयों, जब ये काम हम करेंगे, हमें एहसास आएगा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें जितनी भी ज़िंदगी दी है ये बहुत कुछ है, बहुत बड़ी ज़िंदगी है। और नेक अमाल की तरफ भाइयों जितना जल्दी हो सके लौटना चाहिए। अबू हुरैरा रदियल्लाहु तआला अन्हु बयान करते हैं, जो आपसे अभी बात की थी, फरमाया अअदरल्लाहु इला अम्रिन, अअदरल्लाहु इला अम्रिन अखर अजलहू हत्ता बल्लगहू सित्तीन सना। सही बुखारी की 6419 नंबर हदीस है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उस शख्स का उज़र ख़त्म कर दिया जिसको अल्लाह ताला ने 60 साल की उम्र दे दी। वो कहे कि मेरे पास अमल करने का टाइम नहीं है, झूठ बोलता है, वो झूठ बोलता है। उसने अपनी ज़िंदगी अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक गुजारी, अल्लाह के दीन के मुताबिक नहीं गुजारी। आज भी मेरे भाइयों वक्त है, आज भी वक्त है, उस हदीस को मद्देनजर रखिए। रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एगोतनिम खमसन कबल खमसन, पांच चीज़ें गनीमत समझो, पांच चीज़ें गनीमत समझो, पांच चीज़ें आने से पहले। शबाबक कबल हरमिक, बुढ़ापा आने से पहले अपनी जवानी को गनीमत समझो। वसेहत का कबल सकमिक, बीमारी आने से पहले अपनी सेहत को गनीमत समझो। वफ़िरोग का कबल शुगलिक, कोई काम पड़ने से पहले, मसरूफियत आने से पहले अपनी फुर्सत के लम्हे को गनीमत समझो। वगिना का कबल फ़करिक,
اور فقیری آنے سے پہلے اللہ نے جو تمہیں توانگری عطا فرمائی ہے اس کو غنیمت سمجھو، اور وہ حیاتک قبل موتک، موت آنے سے پہلے زندگی کو غنیمت سمجھو۔ جو آپ نے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نصیحت کی تھی، جو آپ نے ابھی کچھ دیر پہلے مجھ سے حدیث سنی، حضرت عبداللہ ابن عمر کہا کرتے تھے اذا اصبحت فلا تنتظر المساء، جب آپ صبح کر لیں شام کا انتظار نہیں کرنا، واذا امسیت، جب اللہ تجھے شام دیکھنی نصیب کر دے تو صبح کا انتظار نہیں کرنا۔ زندگی کا کوئی علم نہیں ہے، جتنا اچھا عمل اسی لمحے ہو سکتا ہے کر لو۔ یہی پانچوں باتیں آپ نے سنی ہیں، اس وقت آپ کے پاس موقع ہے، پتہ نہیں گھر جاتے کون سے کام لگ جائیں گے، پتہ نہیں زندگی ایک دن ایک لمحہ ہے بھی کہ نہیں ہے، اس لیے اس سال کی سیلیبریشن اس کے لیے ہے، یہ مبارک سال اس کے لیے ہے جس نے اپنے آپ کا تزکیہ کر لیا، جس نے اپنے آپ کو پاک کر لیا اور برے اعمال سے، ان عملوں سے بچ گیا جو اس سے پہلے کیا کرتا تھا۔ اور حضرات، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی فرماتے ہیں، آپ نے فرمایا نعمتان مقبون فیہما کثیر من الناس، دو نعمتیں ایسی ہیں جن نعمتوں کے بارے میں لوگ اکثر غفلت کا، دھوکے کا، سستی اور کاہلی کا شکار رہتے ہیں، الصحة والفراغ، ایک صحت ہے، اللہ نے صحت دی ہے، بندہ سمجھتا ہے میں تو 35 سال کو مجھے کیا ہونا ہے، وہ جاتا جاتے ہی ایکسیڈنٹ ہوتا ہے، ٹانگیں ٹوٹ جاتی ہیں، یہ ہوتا ہے، فرصت ہے، کیا کر رہے ہو، ویلے پھر دے پہ اور کام ہی کوئی نہیں۔ یہ اللہ رب العالمین کی اس نعمت کی قدر کریں۔ یہی آپ نے سنا اغتنم خمسن قبل خمسن، پانچ لمحے آنے سے قبل پانچ لمحات کو غنیمت سمجھیں، یہ جو فرصت ہے اللہ کی بڑی نعمت ہے، اس فرصت میں آپ اللہ کو یاد کریں تاکہ ادھر ادھر کی کوئی خواہش کوئی تمنا آپ کے ذہن میں آ کے آپ کو عبادت سے غافل نہ کر دیں۔ جتنی عبادت ہو سکتی ہے اچھے طریقے سے بھائیوں کرے، وقت کو غنیمت سمجھیے، اور اگر ہم نے اپنے آپ کا صحیح معنوں میں محاسبہ کر لیا تو میرے بھائیوں میں اور آپ ہم سب اس سال کو مبارک کہلوانے کے مستحق ہیں، پھر ہیپی نیو ایئر کہلوانے کے مستحق ہیں۔ اللہ کریم ہمیں اپنے گناہوں پر غور کر کے وہاں سے توبہ تائب ہونے کی، اور پھر اس کے بعد میرے بھائیوں آگے عمل کی صحیح کی توفیق عطا فرمائے۔ ایک دو باتیں میں آپ کے سامنے عرض کر دوں اسی حوالے سے، یہ نیا سال چڑھا ہے، ابھی آپ دیکھیں گے ٹی وی پر مختلف لوگوں کو، کسی نے پریڈکشنز کرنے والے بٹھائے ہیں، پومسٹ بٹھائے ہیں، ہتھیلیاں دیکھ کر دیکھنے والے، مستقبل کی پشین گوئیاں کرنے والے بٹھائے ہیں، طرح طرح کے سوال پوچھتے ہیں، بتائیے جی یہ حکومت کتنے سال رہے گی، یہ فلاں کی حکومت آئے گی کہ نہیں آئے گی۔ میرے محترم بھائیو، قطع نظر کسی بھی سوال سے آپ شریعت کا اصول ذہن میں رکھیے، رسالت باب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من اتا عرافن، جو شخص کسی کاہن نجومی غیب کا علم بتانے والے کے پاس آیا، فسألہ عن شئین، اس سے کسی بات کا صرف سوال کیا، تصدیق نہیں کی، صرف سوال کیا، بتائیے میری شادیاں کتنی ہونی ہیں، بتائیے میرا رزق کتنا ہے، بتائیے یہ ہاتھ کی لکیر کدھر کو جاتی ہے، فرمایا لم تقبل له صلاته 40 یوما، 40 روز تک اس شخص کی نماز قبول نہیں کی جائے گی۔ یہ ایک شخص، اور دوسرا وہ شخص، فرمایا من اتا عرافا فسأله عن شيء، جو شخص کسی نجومی کے پاس آیا، کسی کاہن کے پاس آیا، کسی مستقبل کی پریڈکشن کرنے والے کے پاس آیا، فسألہ عن شئین، اس سے کسی بات کا سوال کیا، فصدقہ بما یقول، اور پھر جو اس نے کہا اس نے اس کو تسلیم کیا، تصدیق کی کہ واقعتاً ایسے ہی ہوگا، فرمایا فقد کفر بما نزل علی محمد، اس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہونے والی شریعت کا انکار کر دیا۔
अब इन जाहिलों को कौन समझाए जो टीवी पर बैठकर रोजाना प्रिडिक्शन लिए फिरते हैं। इनसे वो अंग्रेज खातून अच्छी है, हम बीए की क्लास में पोएम पढ़ते होते थे, आप भी उसका तर्जमा सुनिए, न्यू ईयर रेजोल्यूशन है, जिन भाइयों ने वो बीए किया है उनको पता होगा, तीसरे नंबर पे वो नज़म है, अंग्रेजी में नज़म है द न्यू ईयर रेजोल्यूशन, नए साल के रहते, वो कहती है आई विल ड्रेन लॉन्ग ड्राफ्ट्स ऑफ क्वाइट एज अ प्रगेशन, रिमेंबर ट्वाइस अ डे हु आई एम, कि मैं बैठूंगी लॉन्ग ड्राफ्ट्स ऑफ क्वाइट, खामोशी के लंबे लंबे घूंट पीऊँगी, खामोश रहूँगी एज अ प्रगेशन, अपने आप को पाक करूँगी, रिमेंबर ट्वाइस अ डे, एक दिन में दो मर्तबा इस बात पे गौर करूँगी हु आई एम, मैं कौन हूँ, मैं कौन हूँ, फिर क्या करूँगी, अकेले बैठूँगी और याद करूँगी विद बोनी आर्म्स, बाजू खोल कर, यानी हकीकत को कबूल करूँगी ऑफ रियलिटी, जो हकीकत है ना, हकीकत जो मैंने ज़िंदगी गुजारी है उस पर गौर करूँगी, वो गलतियाँ दोबारा नहीं करूँगी, एंड बी कम्फर्टेड, और फिर अपने आप को सुकून महसूस कराऊँगी। ये खातून इनसे अच्छी है जो मुस्तकबिल की पेशीनगोइयाँ करते हैं। अल्लाह करीम मेरे भाइयों हमें शरीयत मुतहरा के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फ़रमाए, अल्लाह करीम हमारी सैयाद से दरगुजर फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।